देखो कितना टॉय कार, वाह कितना छोटा शॉपकीपर, वाह देखो बहुत ही खेलना, वाह। ए दुकानदार भाई कितना रुपी? 5 रुपी रेसिंग कार, या वेरी नाइस। 5 रुपी ले लो, 5 रुपी ले लो 5 रुपी, वाह। रोको ए दुकानदार भाई कितना रुपी? प्लेन कितना रुपी? वाह 400 रुपी, वाह वेरी नाइस। 400 रुपी प्लेन, ए धरो 400 रुपी, वाह। धरो जल्दी करो, ओहो हो वाह। ये देखो मिक्सर कितना रुपी है? जल्दी बोलो। 400 रुपी, वाह वेरी नाइस। 400 रुपी मिक्सर, वाह। ए रेड कलर ट्रक कितना रुपी? रेड कलर ट्रक है कितना रुपी? 6 रुपी, वाह वेरी नाइस। रेड कलर ट्रक 6 रुपी। ये देखो कितना टॉय कार, वाह देखो वेरी नाइस, ओहो ले लो। ए दुकानदार भाई पिस्तौल कितना रुपी? 20 रुपी, वाह 20 रुपी वेरी नाइस पिस्तौल, ले लो 20 रुपी, ओहो वाह। ये बहुत ही सुंदर बास गाड़ी, वाह वेरी नाइस। कितना रुपी बास गाड़ी? 1 रुपी, ओनली 1 रुपी, वाह वेरी नाइस सस्ता। 1 रुपी ले लो 1 रुपी, ओहो हो वाह। दुकानदार भाई रूलर कितना रुपी रूलर? ओहो 20 रुपी, वाह ले लो 20 रुपी रूलर, वाह ले लो 20 रुपी, ओहो हो वेरी नाइस। ये देखो मोटरसाइकिल कितना रुपी? मोटरसाइकिल मात्र 1 रुपी मोटरसाइकिल, वाह जल्दी ले लो, ओहो हो वाह वेरी नाइस। ले लो वाह 1 रुपी। तो बोलो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।